एक चिड़िया का अंडा घोंसले से नीचे गिर जाता है। तभी ये आकर एक जूड़े पे गिर जाता है। ये जूड़े से गिरने के बाद ऊपर छलांग मार के फिर एक फूल पे गिर जाता है। फूल से गिरने के बाद ये धरती में आकर एक धरती से चटाई पर जाता है। जाने के बाद एक बिल्ली के घर में घुस जाता है। ये बिल्ली के पास जाकर उड़कर उसके बिस्तर पर बैठ जाता है। तभी बिल्ली एक चूहे के अंडे को देखने लगती है। तभी उसके अंडा उसके पिछवाड़े में लग जाता है। तभी ये बिल्ली ऊपर उठ जाती है। तभी ये कोशिश करती है उठने, मगर ये उठ नहीं पाती है। तभी ऊँचे उठ के जाती है। तभी बिल्ली अंडे के ऊपर बैठ जाती है और देखकर काफ़ी डर जाती है। फिर अंडे को फोड़ने की कोशिश करती है, मगर बिल्ली फोड़ नहीं पाती है और भागकर वहाँ से दूर हट जाती है। तभी अंडा फूटकर उसमें से चिड़ैया का बच्चा निकल आता है, जिसे बाहर निकाल देती है।